हेलो एवरिवान, वेलकम टू सिव क्रिपा स्टड़ी पॉइंट एंड आम योर क्रिपा मैम डियर्स, आज हम अपनी फोर्थ क्लास की इंगलीज बुक की जो सेवन्थ यूनिट की पोईम है अवार्टिंग राइम उसकी एक्स्प्लेनेशन देखने वाले हैं डियर्स, आपको हर वर्ड का मीनिंग यहां बताया जाएगा तो आप कोपी पैन लेके बैठ जाएए और अपने हर वर्ड का हिंदी मीनिंग नोट कर लीजिए ताकि आपको अच्छे से लर्न हो जाए, क्यूस्टन अंसर लर्न करने में और लेसन के एक्स्प्लेनेशन में आपको कोई भी प्रोब्लम ना हो और आपकी इंगलिस और अच्छे से इंप्रूव हो जाए तो देखते हैं, अब वाटरिंग राइम वाटरिंग का मतलब पोधों में जो पाने डालते हैं उसको बोलते हैं वाटरिंग और राइम का मतलब होता है लई तो पोधे में पाने देने की जो लई है उसके बारे में कवीता है देखते हैं इसमें क्या दिया गया है अर्ली इन दा मोर्निंग और इवनिंग आवर अर्ली का मतलब होता है जल्दी इन दा मोर्निंग सुबह में Early in the morning or the evening hour Are the times to water every kind of flower Early in the morning, सुबह में जल्दी और, और का मतलब होता है अथवा या The evening hour, evening hour का मतलब स्याम के समय Are the times, समय हैं, to water, पानी के लिए Every kind, परतेक तरह की Of flower, फूलों के क्या मतलब होता है इसका Early in the morning, सुबह में जल्दी Or the evening hour, या फिर स्याम के समय Are the times, समय हैं, to water, पानी के लिए Every kind of flower, परतेक तरह के फूल के लिए परतेक तरह के फूल के लिए या तो सुबह में जल्दी पानी देना चाहिए या फिर स्याम के समय पानी देना चाहिए Watering at noon day, when the sun is high, doesn't help the flowers, only makes them die Waterings, पानी देना, at noon day, दोपहर के समय दोपहर के समय पर पानी देना, when, जब, the sun, सूरज, is high, उंचा है High means उंचा, तो दोपहर के समय पानी देना, जब सूरज उंचा है Doesn't help, मदद नहीं करता है, the flowers, फूलों की Only makes them die, only makes, केवल उन्हें बनाता है, die, मृत, केवल उन्हें मार देता है तो दोपहर के समय पोदो में पानी देना चाहिए Watering at noon day, दोपहर के समय पानी देना, when the sun is high, जब सूरज उंचा होता है Doesn't help the flowers, फूलों की मदद नहीं करता है Only makes them die, केवल उन्हें मार देता है Next देखिए, अगले paragraph में क्या बताया गया है Also when you water, water at the roots, flowers keep their mouths, where we should wear our boots क्या है इसमें? Also का मतलब होता है, भी When, जब, you water, तुम पानी देते हो Also when you water, जब भी तुम पानी देते हो Water at the roots, roots में, जड़ों में पानी दो Flowers, keep, फूल, keep रखते है Their mouths, अपने मुह, वेहर, जहां पर We should wear हमें पहनने चाहिए Our boots, हमारे जूते मतलब पोधों का जो मुह होता है वो जैसे हमारे पैर नीचे की तरफ है Also when you water, जब भी तुम पानी दो Water at the roots, जड़ों में पानी दो Flowers, keep their mouth, फूल, अपना मुह, रखते है Where we should wear, जहां हमें पहनने चाहिए Our boots, हमारे जूते Shoke the earth around them, then throw all the heat The flowers will have water for their thirsty feet Shoke, शोक का मतलब होता है Shoke na The earth, धर्ती को Around them, उनके चारो ओर जो पोधी होते हैं, वो शोक करते हैं शोकते हैं, आर्थ को, धर्ती को Around them, उनके चारो ओर से When throw all the heat, then तब throw all the heat पूरी heat के दोरान Heat means गरम भी होता है Heat means गर्मी भी होता है तो पूरी गर्मियों के दोरान The flowers will have water The flowers, फूलों के Will have water, पास पानी होगा फूलों के पास पानी होगा For the air, thirsty feet उनकी जो thirsty, प्यासे, fit, पैर हैं उनके लिए यहां जो fit है, वो सब्द फूल पत्तियों के लिए यूज किया गया है क्योंकि फूल पत्तियों से ही हमें पता चलता है कि पोधा मुर्जा गया है और उपर कहा है कि अपना मूँ कहां रखते हैं वो जड़ों में अपना मूँ रखते हैं तो पैर कहां हुए उपर फूल पत्तियों में तो जब हम उनमें इवनिंग के समय या अर्ली मॉर्निंग में पानी डालेंगे तो throw all the heat पूरी गर्मियों के दोरान the flowers will have water फूलों के पास पानी होगा for their thrusty feet उनके प्यासे पैरों के लिए तो dears ये थी हमारी जो पोईम है watering rhyme I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी अगर समझ में आ गई है सब कुछ अच्छे से clear है तो वीडियो को एक प्यार असा like कर दीजिए कोई problem, doubt, क्योरी रहती है तो आप comment करके पूछ सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि आप दूसरों को भी पढ़ाएं तो share अवस्य कीजिएगा चैनल पर नहीं है अभी तक subscribe नहीं किया है कर दोड़ाँ